अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही बेहतरीन दिमागी कमज़ोरी के लिए नुस्खा, जो कि बहुत ही निहायत मुफीद है। व्यूअर्स, आप भी इसको इस्तेमाल करके देखें। बहुत ही आसान और घरेलू टोटका है। व्यूअर्स, इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने प्यारों के साथ और अपनी फैमिलीज़ के साथ। व्यूअर्स, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें क्योंकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दिमागी कमज़ोरी, वक़्त से पहले बाल सफ़ेद होने और दायमी नज़ले का बेहतरीन इलाज। 7 अदद बादाम और 7 अदद किशमिश रात को पानी में भिगोकर बर्तन को ढक कर रखें। सुबह निहार मुँह बादाम को छील कर किशमिश हमरा नोश फरमाएं। इंशाअल्लाह 2 से 3 माह इस्तेमाल से इन अमराज से छुटकारा हासिल हो जाएगा। व्यूअर्स, अगर आपको हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। व्यूअर्स, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। एक दूसरे के लिए दुआएं करते रहा करें, ना जाने किसकी दुआ कब मंजूर हो जाए। व्यूअर्स, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे और अल्लाह ताला आपकी हर जायज़ दुआएं कबूल फरमाए, आमीन। व्यूअर्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी नहीं लगती तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हम न्यू वीडियो लेकर आएंगे आपकी राय के मुताबिक, जो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि किस चीज़ के नुस्खे आपको। जी, अल्लाह हाफिज़।